Recording is not This call saved. is now being recorded. Okay, the recording has been started now. Okay, so let us start the session. In the last session, we have started with the new subtopic. Like you can say, we have started with the indirect TCP. As you can see the diagram, we have seen the indirect TCP, and all these mechanisms come central. These are the improvement in the classical TCP, or we can say the traditional TCP. The TCP which we were having earlier, so they have done a lot of arrangement because we have right now we are having the wireless domain, wireless environment, mobile environment. So for all these environment, we need some improvement. We need some sort of changes, okay, into the existing TCP. If we do not make the changes, if we do not make the changes in the existing TCP, then there will be problem in the current environment, like in the wireless environment, in the mobile environment. So there will be a problem. Okay. So for that reason, we have done, those people have done a lot of changes, and that and this topic is called as the classical TCP improvement. Okay. So we started this topic in the last session, and we started with the indirect TCP, and we covered the indirect TCP. In the indirect TCP, let me summarize the things first to you people that the in indirect TCP. We have divided the TCP connection into two sections. One was the wireless TCP, as you can see on the left-hand side, and on the right-hand side there is the standard TCP. Okay, and we make use of the foreign agent. We make use of the access point as a foreign agent. The right-hand side of the section was called as the wired internet, and the left-hand side was called as the wireless TCP connection or the wireless connection simply. Okay, and so. Whenever your correspondent host on the right-hand side, as you can see on the right-hand side, there is a desktop. So whenever the desktop wants to send the data to that particular mobile node who is roaming, so they will send the information or they will send the data. It will be received by the foreign agent first, and then foreign agent will forward the data to the mobile host. And your foreign agent will send the acknowledgement to the correspondent node on the right-hand side. Okay. जो राइट हैंड साइड वाला आपको दिख रहा है दैट इज द करेस्पोंडेंट नोड और यू कैन से करेस्पोंडेंट होस्ट. ओके, सो दैट्स अ नेम वी हैव गिवन टू दैट पर्टिकुलर नोड. सो द करेस्पोंडेंट नोड व्हेन इट विल सेंड द डेटा टू द मोबाइल होस्ट, एज यू कैन सी व्हेन इट विल सेंड द डेटा टू द मोबाइल होस्ट, व्हेन इट विल सेंड द डेटा टू द मोबाइल होस्ट. ओके, देन हाउ इट विल बी डन, इट विल बी डन वाया दिस फॉरेन एजेंट और वी कैन से एक्सेस पॉइंट. सो डेटा विल बी रीचिंग ओवर हियर फर्स्ट. ओके, your foreign agent will send the reply, will send the acknowledgement directly to the mobile host. Okay, sorry, to the correspondent host or the correspondent node. जो भी आप नाम लेना है नाम ले सकते हैं, that is the correspondent host or correspondent node. Okay, so whenever CH will send the data to the mobile host, so via foreign agent will give the acknowledgement. ठीक है, acknowledgement गया. It will save or it will buffer the data inside the foreign agent. Okay. यहाँ पर आ गया डेटा, एंड देन योर एक्सेस पॉइंट और योर फॉरेन एजेंट विल सेंड द डेटा टू द मोबाइल होस्ट. ओके, इफ देयर इज एनीथिंग गोज रॉन्ग ओवर हियर, ओके, व्हाइल सेंडिंग द डेटा और व्हाइल रिसीविंग द एक्नॉलेजमेंट, व्हाइल सेंडिंग द डेटा और व्हाइल रिसीविंग द एक्नॉलेजमेंट. ठीक है, सो इफ एनीथिंग गोज रॉन्ग देन यू हैव डेटा विद यू हैव पैकेट विद यू, योर एक्सेस पॉइंट, योर फॉरेन एजेंट विल सेंड द डेटा टू, अगेन दे विल रिट्रांसमिट द डेटा टू द मोबाइल होस्ट. ओके, and after they will get the acknowledgement. Okay, so it was the indirect TCP we have seen in the last lecture. Then we came up with the advantages and disadvantage. So we can say the one disadvantage we have seen is the loss of the end-to-end semantic of the TCP. We lost away because of the segmentation. We have divided the things into two sections, as you can see on the diagram. We have lost the end-to-end semantic. And now what is end-to-end semantic? This is end-to-end connectivity, means end-to-end connectivity from mobile host to the correspondent host. That is the end-to-end semantic. अगर ये भेज रहा है तो without any interruption, किसी के interruption के बिना पहुंचना चाहिए correspondent host के पास में. If your correspondent host is sending the data to the mobile node and without any interruption, किसी के पास जाए बिना वो directly पहुंचना चाहिए. That is called the end-to-end semantic, or we can say end-to-end connectivity. So that is not maintained over here because we have divided the network into two sections, and it was a standard TCP and second was the wireless TCP. Now I hope that you have understood. You have revised the thing using this the slide like indirect TCP.
Let us start the next one, that is snooping TCP. Okay, because we have this topic snooping, we will try to cover this snooping TCP and mobile TCP in this lecture. Okay, so let us start with the snooping TCP. I told you in the last lecture only that snooping TCP is nothing but like monitoring TCP, or we can say observer TCP, the person or the node who is acting as the observer, or like, you know, we have a class monitor, we have a class CR who monitors each and everything, who do only few things, okay, but does not perform a lot of things. So who monitors the class, who monitors the things, okay, and they will inform, okay, he will inform to the higher authority or the class teacher or the principal, whatever. So this is like a monitor, or we can say observer of the you know, the situation. Okay, so one of the drawback what we have seen in the indirect TCP is the segmentation. आपको पता है कि the standard TCP on the right hand side, on the left hand side we have wireless TCP. Okay, so standard TCP and wireless TCP में हम लोगों ने डिवाइड किया था. Excuse me. Okay, then so we have a losses, we loses the original end to end TCP semantic. ये पॉइंट मैंने आपको बताया कि जो एंड टू एंड कनेक्टिविटी है ये हम लोग लॉस कर जाते हैं, बिकॉज वी हैव डिवाइडेड द नेटवर्क इनटू टू सेक्शन. वन वाज एज यू नो स्टैंडर्ड एंड सेकंड इज द वायरलेस. ओके, वी हैव द अरेंजमेंट लाइक टीसीपी एनहांसमेंट, वी हैव सम एनहांसमेंट. इट वर्क्स कंप्लीटली ट्रांसपेरेंट, ओके, एंड लीव द टीसीपी एंड टू एंड कनेक्शन इंटैक्ट. यानी कि हमारे पास में एक ऐसा अभी अरेंजमेंट है जिसको हम लोग स्मूथिंग टीसीपी बोलेंगे. So in this particular snooping TCP, we are going to have the things, we are going to work like completely transparent work, and we'll leave the TCP end-to-end connectivity intact. Okay, इसको हम लोग छेड़ेंगे नहीं. Okay, so we'll be having TCP end-to-end semantic, or we can say end-to-end connectivity. Okay, so जो हमारा नुकसान हो रहा था इनडायरेक्ट के अंदर, यहाँ पर वो इसको हम लोग इसकी भरपाई कर रहे हैं. Okay, the main function of the enhancement is to buffer. देखो यहाँ पर मेन फंक्शन आपको याद रखना है, ठीक है. द मेन फंक्शन ऑफ द एनहांसमेंट इज टू बफर द डेटा क्लोज टू द मोबाइल होस्ट टू परफॉर्म फास्ट लोकल रिट्रांसमिशन. आई टोल्ड यू दैट इन द इनडायरेक्ट टीसीपी, एज यू कैन सी इन द इनडायरेक्ट टीसीपी वी वर यू नो कीपिंग ऑल दिस डेटा व्हिच वाज कमिंग फ्रॉम द मोबाइल होस्ट. वी वर कीपिंग ऑल दिस डेटा ओवर हियर लाइक बफर, and then as a buffer, okay, and then it will be in and this data will be sent to the mobile host. Okay, when mobile node will send the acknowledgement, then only we are going to keep that particular packets or data to the access point or to the foreign agent, unless kab tak rakhenge, until we will receive the acknowledgement from the mobile host. Okay, agar main data yahan se send karu, that is from mobile host se data send kar raha hu, तो यहाँ पर कॉपी सेव होंगी एंड देन आगे डेटा फॉरवर्ड होगा. ओके, और उसका रिप्लाई आने के बाद में फिर यहाँ से इसको हम लोग हटाएंगे. ओके, फिर जब यहाँ से डेटा सेंड करेंगे तो यहाँ पे कॉपी सेव होंगी, डेटा आगे जाएगा, और जब यहाँ से रिप्लाई आएगा आपके मोबाइल होस्ट से, रिप्लाई जब यहाँ पर आएगा तो यहाँ से फिर वो कॉपी हटाएंगे. ओके, तो ये हम लोग ने देखा था इसके अंदर. सो ये जो मेन मतलब डेटा को बफर में रखने का जो रीजन है, द रीजन बिहाइंड दिस एनहांसमेंट इज दैट वी कैन रिट्रांसमिट द डेटा. ओके, मैंने आपको वापस से बता देता हूँ. चलो इसको पहले हम लोग आगे देखते हैं. ओके, सो दिस इज द डायग्राम फॉर स्नूपिंग टीसीपी. ओके, स्नूपिंग टीसीपी एज यू कैन सी वी डोंट हैव यू नो पार्टीशन ओवर हियर. हमारे पास में यहाँ पर कोई पार्टीशन नहीं है, लाइक वी हैव डन इन द आईटीसीपी, वी हैव डन दैट पार्टीशन इनटू द स्टैंडर्ड एंड द वायरलेस. ओके, बट यहाँ पर हमारे पास में ऐसा कोई पार्टीशन नहीं, एंड वी आर गोइंग टू हैव दी एंड टू एंड टीसीपी कनेक्शन. वी आर गोइंग टू हैव एंड टू एंड टीसीपी सेमेंटिक. ओके, सो ये जो कनेक्टिविटी है, द कनेक्टिविटी फ्रॉम दिस मोबाइल होस्ट टू दी करस्पॉन्डेंट होस्ट शुड बी मेंटेन प्रॉपरली. ओके, इन दो के बीच में कोई तीसरा जगह आना नहीं चाहिए. ओके, हाँ भाई, आप दूर खड़े होकर आप मतलब देख सकते हो, ऑब्जर्व करो, देखो, लेकिन हम लोग को छेड़ो मत. ओके, सो मोबाइल होस्ट जब डेटा सेंड करेगा तो इट इज नॉट गोइंग टू यू नो इट इज नॉट गोइंग टू बी डन बाय यू नो आपका बीच में कोई, तब उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए इन इन शॉर्ट.
So we have a local transmission over here. In this approach, the foreign agent buffers all packets with the destination mobile host. So in this, we are going to buffer the packets with the foreign agent हमारे अपने यहाँ पर है. और additionally is also smooth the packet flow in both the direction and recognize the acknowledgement also. Okay, whether the packets are going from mobile host to the correspondent host, or the data or the information or the packets are going from correspondent host to the mobile host. Okay, so they will snoop the packet, they will monitor the packet, they will observe the packet. Okay, they in both the direction. Okay, point number three, the reason for buffering packets towards the mobile node is to enable the foreign agent to perform a local retransmission in case of packet loss. The reason for buffering packets towards the mobile node is to enable foreign agent. For example, in case number one, your correspondent host is sending some data to the mobile host. Okay, so whatever they have sent, those packets are buffered inside the foreign agent. Okay, this is the foreign agent, or I can say this is the access point, whatever you say. Say ये मेरा access point और मेरा foreign agent. Okay. So access point of foreign agent will buffer the data whatever correspondent host is sending to the mobile host. Okay, and after buffering, what will happen? The foreign agent buffers every packet until it receives an acknowledgement from the mobile host. Okay. The foreign agent buffers every packet until it receives the acknowledgement from the mobile host. तो ये भाई साहब जो है ना, जो पैकेट, फॉर एग्जाम्पल, इसने पैकेट नंबर 1 सेंड किया, पैकेट नंबर 2 सेंड किया, पैकेट नंबर 3 सेंड किया. ओके, सो ऑल द पैकेट आर सेंड टू द मोबाइल होस्ट. ओके, अब यहाँ पर आपका पैकेट नंबर 1 का रिप्लाई आ गया. ठीक है, पैकेट नंबर 1 का रिप्लाई आया, तो हम लोगों ने बफर में से पैकेट नंबर 1 निकाल दिया. ओके, पैकेट नंबर 2 का भी रिप्लाई आ गया यहाँ से. ठीक है, देन ये इसको भी हम लोगों ने क्या कर दिया, निकाल दिया. लेकिन अभी तक पैकेट नंबर 3 का कोई भी रिप्लाई नहीं आया है. ओके, we have not received, your foreign agent has not received, who is snooping the things, who is monitoring the things. Okay, have not received any acknowledgement for packet number 3. Okay, so it is going to keep it. Okay, so ye jo aapka packet hai, packet number 3, your foreign agent is going to keep this packet until jab tak ke iska acknowledgement mobile host se aane jata hai. Okay, तो ये हमारा फॉरेन एजेंट कर रहा है. क्यों कर रहा है? बिकॉज वी हैव टू कीप ईच एंड एवरी पैकेट इन द बफर सो दैट वी कैन डू द रीट्रांसमिशन. ओके, सो दिस इज द मेन पर्पस. यहाँ पर मैंने आपको बताया था, द मेन फंक्शन ऑफ द एनहांसमेंट इज टू बफर डेटा क्लोज टू द मोबाइल होस्ट टू परफॉर्म फास्ट लोकल रीट्रांसमिशन. फास्ट लोकल रीट्रांसमिशन, बात तो वही हुई हमारी. यहाँ से डेटा मंगवाने के बजाय आप यहीं से सेंड करेंगे, सो दैट विल बी लोकल ट्रांसमिशन हो जाएगा. ओके, आप होता है ना ऐसा, आप कहीं गए, ऐसी जगह गए जहाँ पर आपको 1 महीना रहना है, फॉर एग्जाम्पल. ओके, सो इंस्टीड ऑफ टेकिंग द थिंग्स फ्रॉम दिस, आपको 1 महीना नहीं, 2 महीना, 3 महीना रहना है. फॉर एग्जाम्पल, आप किसी न्यू लोकेशन पे जा रहे हो, कंपनी की जानिब से, कंपनी की तरफ से आप जा रहे हो, एंड आपको वहां पर 2-3 दिन रहना, मतलब 2-3 महीने आपको रहना है. So you are not going to keep, you're not going to carry all the stuff whatever you have. Okay, so you will think but के मैं कुछ चीज वहीं से ले लूंगा, कुछ कुछ चीज मैं वहीं से ले लूंगा और वहीं से काम चला लूंगा. आप हर एक चीज यहाँ से लेकर नहीं जाएंगे. तो भाई, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल टूथब्रश हो गया, वो आप लेकर जाओगे, पेस्ट आप वहीं से ले लेंगे, या फिर कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि आप कैरी करना आप सही नहीं समझते. सो यू विल टेक एंड यू विल बाय ऑल दोस थिंग्स फ्रॉम द लोकल प्लेस ऑन योर लोकल रेसिडेंशियल जगह से आप ले सकते हैं. सो दैट इज द लोकल ट्रांसमिशन यहाँ पर भी होता है. तो जब आपका पैकेट का कॉपी यहाँ पर है, तो यहाँ से क्यों मंगवाना? इसलिए आप क्या करेंगे, लोकल ट्रांसमिशन, दिस इज कॉल्ड फास्ट लोकल ट्रांसमिशन. तो ये फास्ट इसके लिए है कि आप यहाँ से करस्पोंडेंट होस्ट को बोल के डेटा सेंड करवाएंगे, करस्पॉन्डेंट होस्ट को बोल के डेटा सेंड करवाएंगे, या आपके पास में कॉपी है यहाँ बोल के डेटा सेंड करवाएंगे. तो ये हमारा बहुत लंबा पड़ जाएगा. ठीक है, इसके लिए हम लोग ये नहीं करेंगे. जब डेटा यहाँ से मंगवाएंगे, जब डेटा यहाँ से रिट्रांसमिट करने बोलेंगे, दैट इज कॉल्ड एज द लोकल ट्रांसमिशन. ओके, एंड दिस लोकल ट्रांसमिशन इज फास्ट एज कम्पेयर टू दिस ट्रांसमिशन. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं.
If the foreign agent does not receive an acknowledgement from the mobile host within a certain amount of time, either the packet or the acknowledgement has been lost. So simply your foreign agent will he will think कि भाई मेरा पैकेट तो बीच में लॉस हो गया, या तो एक्नॉलेजमेंट है या तो कुछ भी है, जो भी है, सो दैट इज लॉस्ट. ओके, तो उन अगर अगर कभी वो केस है तो फिर क्या करना पड़ेगा, रिट्रांसमिशन करना पड़ेगा. और रिट्रांसमिशन करने के लिए उतना लंबा क्यों जाना, बल्कि यहीं से रिट्रांसमिशन, यानी दैट इज कॉल्ड ए लोकल रिट्रांसमिशन. ओके, नाउ द फॉरन एजेंट रिट्रांसमिट द पैकेट. नाउ द फॉरन एजेंट रिट्रांसमिट द पैकेट डायरेक्टली फ्रॉम द बफर, performing much faster retransmission. That's the same thing what I told you right now. Okay, so they will perform the retransmission from this local buffer only. It is not going to ask the correspondent host that by correspondent host, aapka data ka acknowledgement, aapke packet ka acknowledgement, packet number third ka acknowledgement I have not received. So kindly, you can you resend the packet? We are not fool that ke we are going to say this correspondent host that ke bhai please resend. We are even when we are having this data at the foreign agent, then we will send directly from this place. Okay, so that's all the matter what we have done from correspondent host to the mobile. This is the case one. In examination, you're going to write the case of both the possibilities, like your correspondent host is sending the data to the mobile node, and your mobile node or mobile host is sending the data to the correspondent host. Okay, so both the cases you need to write. Let me remove all these things first. Okay, yahan ko bhi remove kar leta hu. Okay, this is the second case. As you can see on the top of the slide, the data transfer from the mobile host with destination correspondent host work as follows. Okay, so आपका मोबाइल होस्ट आपका क्या है, सोर्स बन गया. मोबाइल होस्ट आपका सोर्स बन गया है, और आपका डेस्टिनेशन कौन बन गया है, करेस्पॉन्डेंट होस्ट बन गया. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. अभी फॉरन द फॉरन एजेंट स्नूप्स इनटू द पैकेट स्ट्रीम टू डिटेक्ट गैप्स इन द सीक्वेंस नंबर ऑफ द टीसीपी व्हाटएवर. यू नो, हो सकता है कि आपके नंबर ऑफ पैकेट जा रहे हो, तो उसके अंदर हो सकता है कहीं कहीं पर कोई पैकेट लॉस भी हो जाए. अगर कोई पैकेट लॉस आएगा तो फिर आपकी स्ट्रीम में, स्ट्रीम मतलब नंबर वाइज, पैकेट नंबर वन, पैकेट नंबर टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, तो उसमें एक आध पैकेट अगर आपका मिसिंग है. देखो यहाँ पर आपको मैं डायग्राम के थ्रू बताता हूँ. ठीक है, एज यू कैन सी इन द डायग्राम, यहाँ पर आपका फॉरेन एजेंट है. फॉरेन एजेंट इज स्नूपिंग, इट इज ऑब्जर्विंग दैट पैकेट नंबर वन गया, टू गया, थ्री गया, फोर नहीं गया, फाइव गया, मतलब गैप पाया बीच में. गैप पाया तो फिर क्या करेगा, ये एक्शन लेगा. एक्शन क्या लेगा, रिट्रांसमिशन करने के लिए बोलेगा, या जहां पर भी जो भी एक्शन उसको करना है, व्हाट एवर इज रिक्वायर्ड, व्हाट एवर इज नीडफुल, सो दैट विल प्रोसीड विद दैट. ओके, एज सून एज द फॉरेन एजेंट डिटेक्ट्स अ मिसिंग पैकेट, फॉरेन एजेंट इज डिटेक्टिंग द मिसिंग पैकेट, योर फॉरेन एजेंट इज डिटेक्टिंग अ मिसिंग पैकेट, इट रिटर्न्स अ नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट टू द मोबाइल होस्ट. ठीक है, तो ये क्या करेगा, फॉरेन मोबाइल होस्ट को बोलेगा कि भाई साहब मोबाइल होस्ट, आपका पैकेट नंबर वन, टू, थ्री तो पहुंचा है हमारे पास में, लेकिन पैकेट नंबर फोर नहीं पहुंचा, फाइव, सिक्स, सेवन, एट भी पहुंचा है लेकिन फोर नहीं पहुंचा. ओके, सो इट विल गिव द नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट, जिसको हम लोग नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट NACK बोलते हैं. ठीक है, शॉर्ट में इसको ऐसा भी लिखते हैं, NACK, दैट इज नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट. देन ये हो गया, द मोबाइल होस्ट कैन नाउ रिट्रांसमिट द मिसिंग पैकेट इमीडिएटली. ओके, जब इसको नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट मिलेगा फॉर पैकेट नंबर फोर, जाहिर बात है उसमें वो मेंशन भी करेगा. तो पैकेट नंबर फोर का नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट यहाँ पर गया, तो पैकेट नंबर फोर को कौन सेंड करेगा, आपका मोबाइल नोड, आपका मोबाइल होस्ट वापस से सेंड करेगा. ओके, अब फिर यहाँ से आके आपका जाएगा. सो रीऑर्डरिंग ऑफ पैकेट्स इज डन ऑटोमेटिकली एट द करस्पॉन्डेंट होस्ट. अभी यहाँ पर आपका पैकेट नंबर वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन जितने भी है वो सब यहाँ पर रीऑर्डर होंगे, और फिर आके आपके एप्लीकेशन लेयर के थ्रू यूजर को दिखेगी. ओके, सो दीज आर दी टू केसेस, स्नूपिंग टीसीपी में स्नूप करेगा, मॉनिटरिंग करेगा और बफरिंग करेगा. ठीक है, आगे जो आगे हमारा आगे वाला जो मोबाइल टीसीपी है, इसके बाद जो टॉपिक है मोबाइल टीसीपी, वो एकदम अनोखा काम करता है, उसका भी अच्छा काम है. लेट अस सी, इसके इसके कुछ एडवांटेजेस है और कुछ डिसएडवांटेजेस है, चलो देखते हैं उसके फटाफट, इसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या है. यहाँ पर हम लोग ने डिवाइड नहीं किया है आईटीसीपी, सर आप बोलेंगे ITCP और STCP, स्नूपिंग TCP, दोनों में भी तो सेम काम हो रहा है, यहाँ पर भी बफरिंग हो रही है, वहाँ बफरिंग हो रही है,
वहां पर सेगमेंटेशन हुआ था, सेगमेंटेशन यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। यहाँ वहां पर एंड टू एंड सिमेंटिक एंड टू एंड कनेक्टिविटी मेंटेन नहीं थी, यहाँ पर एंड टू एंड कनेक्टिविटी मेंटेन है। ओके, तो ऐसे ही काफी सारे पॉइंट्स में से निकल जाते हैं। कुछ एडवांटेजेस हैं, फटाफट एडवांटेजेस देखते हैं, देन विल गो थ्रू द डिसएडवांटेजेस आल्सो एंड देन विल गो थ्रू द मोबाइल टीसीपी। सिंपल सिंपल है, द एंड टू एंड टीसीपी सिमेंटिक इज प्रिजर्व। सबसे पहला पॉइंट, व्हाट एवर यू नो द यू नो व्हाट एवर द डिसएडवांटेज वाज दैट इन टू द आईटीसीपी दैट इज इनडायरेक्ट टीसीपी, इट वाज रिजॉल्व ओवर हियर इन द स्नूपिंग टीसीपी। ओके, एंड टू एंड टीसीपी सिमेंटिक मेंटेन किया यहां पर। सबसे पहला पॉइंट, द करस्पॉन्डेंट होस्ट जो कि राइट साइड में रहता है, इमेजिन कर लो सी एन राइट साइड में, एम एन लेफ्ट हैंड साइड में, बीच में कौन रहता है, फॉरेन एजेंट। ओके, सो द करस्पॉन्डेंट होस्ट दैट इज सी एन डज नॉट नीड टू बी चेंज, मोस्ट ऑफ द अनाउंसमेंट आर इन द फॉरेन एजेंट। सो वॉट एवर देर इज अ चेंज इन द स्नूपिंग टीसीपी, बिकॉज काम किसको करना है भाई, स्नूपिंग टीसीपी को काम करना है, मॉनिटर किसको करना है, स्नूपिंग आपके फॉरेन एजेंट को करना है, ऑब्जर्व किसको करना है, आपके फॉरेन एजेंट को करना है, ठीक है। सो चेंजेस यहाँ वहाँ चेंजेस नहीं है, ना मोबाइल पे ना करस्पॉन्डेंट नोट पे, चेंजेस कहाँ पर है, आपके फॉरेन एजेंट के पास चेंजेस है। इट डज नॉट नीड अ हैंडओवर ऑफ स्टेट एज सून एज द मोबाइल होस्ट मूव टू द अनदर, वहां पर हैंड ओवर रिक्वायर्ड था। अगर आप मूव कर रहे हो भाई तो अपना डेटा, अपना जो स्टेट है, फॉर एग्जाम्पल आपने 5 पैकेट सेंड कर दिए और 5 बाकी है, तो दैट्स अ स्टेट। ओके, आपको 5 पैकेट सेंड करना था, 5 आपने सेंड किए, 5 बाकी थे, सो दैट्स अ स्टेट ऑफ दैट पर्टिकुलर आपका फॉरेन एजेंट। सो दैट स्टेट हैज टू बी ट्रांसफर, उसका जो उसके जो फाइल्स बची रहेगी, उसका जो डेटा रहेगा, उसको भी आपको हैंड ओवर करना रहेगा। यहाँ पर ऐसा नहीं है, इट डज नॉट नीड अ हैंड ओवर ऑफ स्टेट एज सून एज द मोबाइल होस्ट मूव टू द अनदर फॉरेन एजेंट, तो अनदर फॉरेन एजेंट करेगा वापस से वो रिट्रांसमिट कर लेगा। इट डज नॉट मैटर इफ द नेक्स्ट फॉरेन एजेंट यूजेस द अनाउंसमेंट और नॉट, इफ नॉट जरूरी नहीं कि सारे के सारे फॉरेन एजेंट यही एनहांसमेंट जो कि हम लोगों ने स्नूपिंग टीसीपी में किया है, दे विल परफॉर्म द सेम एनहांसमेंट, दे विल अडॉप्ट द सेम एनहांसमेंट व्हाट वी हैव डन इन दिस पर्टिकुलर फॉरेन एजेंट। ओके, इफ नॉट आई हैव रिटन ओवर हियर, इफ नॉट द अप्रोच ऑटोमेटिकली फॉल्स बैक टू द स्टैंडर्ड सॉल्यूशन दैट इज स्टैंडर्ड टीसीपी पे फॉल करेगा, ठीक है, अगर वहां पे वो चेंजेस नहीं है तो। अगर है तो बहुत अच्छी बात है, देखते हैं क्या डिसएडवांटेजेस हैं। स्नूपिंग टीसीपी डज नॉट आइसोलेट द बिहेवियर ऑफ द वायरलेस लिंक एट द एज वेल एज द आईटीसीपी, जैसा आईटीसीपी में था वैसे नहीं है। यूजिंग द नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट अगर करते हैं, यूजिंग नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट बिटवीन द फॉरेन एजेंट एंड द मोबाइल टीसीपी, आपका मोबाइल नोड अज्यूम्स एडिशनल मैकेनिज्म, जो मैंने आपको बताया था यहाँ पर, ये भाई क्या करते हैं, ये भाई क्या करते हैं, नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट भेजते हैं क्योंकि वो पैकेट उसको नहीं मिला है। ओके, योर फॉरेन एजेंट हैज नॉट रिसीव द पैकेट नंबर 4, इन दैट रिजल्ट योर फॉरेन एजेंट हैज सेंड द एक्नॉलेजमेंट दैट इज नॉट एन एक्नॉलेजमेंट, दैट इज नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट फॉर पैकेट नंबर 4। अब जब ये पैकेट नंबर 4 भेजेंगे, इसका जब नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट मिले, जब भेजेंगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यूजिंग नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट बिटवीन द फॉरेन एजेंट एंड द मोबाइल होस्ट अज्यूम्स एडिशनल मैकेनिज्म ऑन द मोबाइल होस्ट। जब ये भाई साहब ने नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट भेजे तो रिट्रांसमिशन करने के लिए, उसको उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, उसको देखने के लिए, हाँ अच्छा नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट आया है, ओके किसका, पैकेट नंबर 4 का, तो ये जो इनके पास में कुछ तो मैकेनिज्म होना चाहिए, इनके पास में कुछ मेथड होना चाहिए, सो दैट इट कैन डिटेक्ट द थिंग्स दैट हाँ वी हैव गॉट द नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट फॉर पैकेट नंबर 4, लेट अस रिट्रांसमिट द पैकेट नंबर 4 टू द फॉरेन एजेंट अगेन। So we must have some sort of mechanism, some additional mechanism has to be implemented at mobile host in order to retransmit the packet. Okay? तो ये additional हमको लग सकता है। It does not matter if the next all efforts of snooping and buffering data may be useless. You know, whatever we are doing, you know, snooping, observing, monitoring, you know, what we are doing, all this thing and buffering. Data may be useless if certain encryption schemes are applied. देखो ना कितना अच्छा सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन तो खैर बाद में आया है, बिकॉज ये तो डिसेंट, अगर आप ये सब काम, ये सब कार्यक्रम करने के बजाय इफ यू डू ओनली वन थिंग, एक एनक्रिप्शन स्कीम, एक एनक्रिप्शन एल्गोरिथम अगर लगा दो, वो सारा का सारा काम करेगा आपको, ठीक है, जब वो सारा काम करेगा तो आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है,
स्नूप करना, मॉनिटरिंग करना, ऑब्जर्विंग करना, डेटा को बफर करना ताकि लोकल रिट्रांसमिशन कर सके। उसी के बदले अगर आप कोई एनक्रिप्शन एल्गोरिथम लगा देते हो तो सारा काम आपका हो जाएगा। ओके, सो दैट्स अ वन यू नो वी कैन से डिसएडवांटेज फॉर नॉट यूजिंग एनी एनक्रिप्शन स्कीम्स ओवर हियर। ओके, सो यू आर यूजिंग ऑल दिस थिंग, सो दे इसको भी हम लोग एक मतलब क्या है आपके डिसएडवांटेज में काउंट कर सकते हैं। ओके, कमिंग टू द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज मोबाइल टीसीपी। ओके, सो जो हम लोगों ने अभी तक पढ़ा ये था स्नूपिंग टीसीपी। स्नूपिंग टीसीपी आपका क्या होता है, मॉनिटरिंग टीसीपी, ऑब्जर्विंग टीसीपी, है ना, जो भी आप लोग बोलो, जो कि क्या करता है पैकेट्स को यहाँ से यहाँ जाए या यहाँ से यहाँ जाए क्या करेगा, ऑब्जर्व करेगा। ऑब्जर्व करके क्या करेगा, ऑब्जर्व करके प्रॉपरली जो भी वॉट एवर इज नीडफुल, वॉट एवर इज रिक्वायर्ड, दे विल परफॉर्म, योर फॉरेन एजेंट विल परफॉर्म दैट थिंग। ओके, सो ये, और यहाँ पर हम लोग ने सेगमेंटेशन नहीं किया, एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट वी हैव मेंटेन्ड द एंड टू एंड कनेक्टिविटी बिटवीन द मोबाइल नोड एंड द करस्पॉन्डेंट नोड, दोनों के बीच की एंड टू एंड कनेक्टिविटी हम लोगों ने मेंटेन की। आगे बढ़ते हैं फॉरेन एमटीसी पे। वी हैव टू कंप्लीट दिस टॉपिक बाय दिस लेक्चर ओनली, व्हाट्स द टाइम, 12:32, वी हैव टाइम, ओके, 15 मिनट्स है, वी विल श्योर वी कंप्लीट दिस टॉपिक आल्सो। सो वी हैव नेक्स्ट टॉपिक दैट इज मोबाइल टीसीपी। ओके, आई डोंट थिंक कि मैं आपको ये सब चीजें बताना चाहिए, एक सेकेंड। ओके, सिंपल है एकदम आपका मोबाइल टीसीपी इज आल्सो वेरी सिंपल। पहले मुझे ये बताओ आपका जो पहले वाला टॉपिक था दैट वाज स्नूपिंग टीसीपी, समझ में आया आप लोग को डायग्राम? यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस डायग्राम, यू नो इंपॉर्टेंट इज डायग्राम। इफ यू अंडरस्टैंड द डायग्राम एंड फ्यू पॉइंट्स रिगार्डिंग द स्नूपिंग टीसीपी देन यू कैन इजीली राइट डाउन द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। ओके, आई एम श्योर यू कैन जस्ट गो थ्रू द यू नो क्वेश्चन पेपर, व्हाट इज देयर फ्रॉम द लास्ट फ्यू टू और थ्री क्वेश्चन पर, यू कैन सी दिस क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड इन एग्जामिनेशन आल्सो, लाइक मोबाइल टीसीपी, इनडायरेक्ट टीसीपी एंड देन स्नूपिंग टीसीपी। नो दीस थ्री टॉपिक्स आर यू नो फ्रिक्वेंट आते रहते हैं, तो इसके लिए इसको इम्पोर्टेंट है समझना। आई एम नॉट गेटिंग एनी रिस्पॉन्सेज फॉर द सेम, आर यू गेटिंग द थिंग्स और नॉट? राफेल, राफेल किधर है? नहीं है राफेल ना? अरफात, अशरफ, यस सर। ओके, चलो ठीक है, बहरहाल चलो। हाँ हाँ सर बोलो ना, आवाज नहीं है, जबान नहीं मुंह में। ओके, लेट अस स्टार्ट द टॉपिक। नहीं है, नहीं है जबान, थोड़ा इशू है, इतना इशू हमेशा रहता है। ओके, जस्ट लीव दिस थिंग, लेट अस स्टार्ट द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज मोबाइल टीसीपी। फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू अंडरस्टैंड द नीड ऑफ दैट पर्टिकुलर मोबाइल टीसीपी, व्हाई यू रिक्वायर दिस टीसीपी, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी इन्वेंटेड टू टीसीपी, लाइक यू आर हैविंग इनडायरेक्ट टीसीपी, यू हैव ट्राइड टू
No, segment the thing. You have tried to segment the TCP into two connection or into two section using ITCP, and then in order to preserve the end-to-end semantic, you have also done with the help of this moving TCP. You have also done that particular arrangement. Now, why we require this mobile TCP? Okay, in this mobile TCP, first of all, we'll try to understand the requirement or the need. So starting with the first point, that is dropping packets due to the handover or higher bit error rates is not only the reason of wireless links and mobility. The occurrence of lengthy or frequent disconnection, that is very important. Just you can just remember this word frequent, or you can say lengthy and frequent disconnection is another problem. Okay, आपके जो अरेंजमेंट व्हाट यू हैव डन इन द प्रीवियस टू टॉपिक, ओके, इन दैट वी गेट लॉट ऑफ डिस्कनेक्शन. ओके, होता है ना, पैकेट गया, पैकेट जाने के बाद में आपका जो कनेक्शन था वो डिस्कनेक्ट हो गया. ओके, अब द कनेक्शन अगर आपका वो हो गया, डिस्कनेक्ट हो गया, देन व्हाट यू हैव टू डू? ओके, जब तक ये कनेक्शन वापस से आ नहीं जाता तब तक के आपका एंड टू एंड सिमेंटिक मेंटेन नहीं रहेगा. ओके, सो ये जो डिसकनेक्शन का प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करना है द मेन गोल. आई एम गोना शो यू दिस इमेज आल्सो विद द हेल्प ऑफ दिस. द स्पेशल हैंडलिंग ऑफ लेंथी एंड फ्रिक्वेंट डिसकनेक्शन, यू कैन सी. तो यहाँ पर मैंने लिखा हूँ, एक है यहाँ पर, मुझे एक जगह से स्लाइड मिली, मैंने इसको ऐड कर लिया. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, तो अच्छी है, आप लोग को समझ में आएगी. ओके, सो व्हाट हैपन इन द केस ऑफ आईटीसीपी इफ द मोबाइल इज डिसकनेक्टेड? In the case of ITCP, that is indirect TCP, in the case of indirect TCP, we have made two section. Okay, अगर disconnection होता है कहीं पर connection break होता है, then what will happen? The proxy has to buffer more and more data. आपका जो foreign agent है, अगर आपको याद होगा, आपका जो foreign agent है वो क्या करता है, it buffers the data. Okay, जैसे for example, मैं आपको कुछ एक diagram के थ्रू समझाता हूँ. Just try to understand with the help of this one. एक सेकेंड, रुक जाओ. सो दिस इज माई मोबाइल नोड. ओके, दिस इज माई मोबाइल नोड एंड दिस इज माई डेस्कटॉप, लाइक मेरा मोबाइल, मेरा करस्पॉन्डेंट होस्ट. दिस इज माई करस्पॉन्डेंट होस्ट, दिस इज माई मोबाइल होस्ट. ओके, सो मोबाइल होस्ट और करस्पॉन्डेंट होस्ट, एंड आई हैव वन एक्सेस पॉइंट. ओके, आई एम पुटिंग दिस एक्सेस पॉइंट विद द हेल्प ऑफ द सर्कल. दिस इज माई एक्सेस पॉइंट. ओके, उसके बाद में ये जो मेरा कनेक्शन है, ये मेरा वायर्ड कनेक्शन है, एज यू नो दिस. और ये जो मेरा है, ये मेरा वायरलेस कनेक्शन. ओके, दिस इज माई फॉरेन एजेंट और एक्सेस पॉइंट, फॉरेन एजेंट. ओके, अब मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, आप ध्यान से देखो. इन इनडायरेक्ट टीसीपी व्हाट वी हैव डन, इन इनडायरेक्ट टीसीपी व्हाट वी हैव डन, वी हैव मेड टू सेक्शन. ये हमारा एक सेक्शन, ये हमारा एक सेक्शन, ये हमारा वायर्ड सेक्शन है, ये हमारा वायर्ड सेक्शन, ये हमारा वायरलेस सेक्शन, WRL, वायरलेस सेक्शन. ओके, तो जब अगर फॉर एग्जांपल यहाँ से कुछ कनेक्शन होता, अगर कभी डिस्कनेक्ट होता, फॉर एग्जांपल यू आर सी एच इज सेंडिंग सम डेटा टू द मोबाइल होस्ट. ओके, यू आर करस्पॉन्डेंट होस्ट इज सेंडिंग द डेटा टू द मोबाइल होस्ट. इन दिस केस अगर कहीं से कनेक्शन ब्रेक होता है, अगर कहीं से डिसकनेक्शन होता है, देन आपके पास में इतना बफर नहीं है, आपके पास में इतना बफर नहीं है कि सब सारे के सारे डेटा को क्या करे, वो स्टोर करके रखे. फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूँ आप लोग को, यहाँ से कनेक्शन हो गया ब्रेक. ठीक है, यहाँ से कनेक्शन हो गया ब्रेक. अब कनेक्शन ब्रेक हुआ तो फॉरेन एजेंट कैन नॉट सेंड द डेटा टू द मोबाइल होस्ट राइट नाउ इन दिस केस. ओके, योर फॉरेन एजेंट कैन नॉट सेंड द डेटा टू द मोबाइल होस्ट राइट नाउ इन दिस केस. ओके, सो व्हाट योर फॉरेन एजेंट हैज टू डू, व्हाट योर फॉरेन एजेंट हैज टू डू, योर फॉरेन एजेंट हैज टू पुट द थिंग्स ऑन होल्ड. ओके, जिसके इसके पास में जितने बफर्स है, जितनी इसके पास में कैपेसिटी है, तो क्या करते जाएगा, स्टोर करते जाएगा. स्टोर किया, स्टोर किया, स्टोर किया, स्टोर किया, स्टोर किया, स्टोर किया, अब तक कनेक्शन रिगेन नहीं हुआ है, अब तक कनेक्शन वापस से ज्वाइन नहीं हुआ है. तो जितना उसके पास में कैपेसिटी थी, जितना बफर साइज था, अकॉर्डिंग टू दैट पर्टिकुलर साइज इट स्टोर ऑल द पैकेट विच आर कमिंग फ्रॉम दिस करस्पॉन्डेंट होस्ट
टू द फॉरेन होस्ट, ओके, टू द फॉरेन एजेंट। तो यहां से आने के बाद में फॉरेन एजेंट क्या कर रहा है, यहाँ पे स्टोर करता जा रहा है, बिकॉज वो आगे सेंड नहीं कर सकता है, आगे अभी रास्ता सही नहीं है। तो रास्ता सही नहीं होता है तो क्या होता है, गाड़ी एक जगह पे आके जमा होना शुरू हो जाती है, और जमा होके क्या हो जाती है, फिर जितनी कैपेसिटी है उतनी रहेंगी, बाकी फिर पीछे लाइन लगती जाती है। हमारे केस में, ट्रांसपोर्ट केस में ऐसा होता है। यहाँ पर केस में ऐसा होगा, क्या होगा, वॉट एवर कैपेसिटी वी आर हैविंग, वॉट एवर कैपेसिटी वी हैव विद द फॉरेन एजेंट, इट विल स्टोर दोज नंबर ऑफ पैकेट, और बाकी के पैकेट कहाँ पर जाएंगे आपके, बाकी के पैकेट फिर ऊपर जाएंगे सब, ठीक है, ऊपर वाले के पास में जाएंगे। तो ये जो हमारा फ्रिक्वेंट डिस्कनेक्शन अगर होता है, ये तो हमारा, हम लोग ने केस देखा, दैट इज इन दिस केस ओनली वन टाइम दिस यू नो डिस्कनेक्शन हैव बीन डन। जो डिस्कनेक्शन हुआ है ये एक बार हुआ है, तो इसकी वजह से इतना प्रॉब्लम हुआ है। नाउ यू कैन इमेजिन इफ दिस फ्रिक्वेंट इफ दिस डिस्कनेक्शन हैपेंस फॉर द नंबर ऑफ टाइम, एंड इफ इट हैपेंस फ्रिक्वेंटली, एंड इफ इट इज अ लेंथी यू नो डिस्कनेक्शन, देन व्हाट विल हैपन, यू नीड टू सफर लॉट, यू नीड टू सफर अ लॉट, ओके, बिकॉज योर फॉरेन एजेंट डज नॉट हैव दैट मच कैपेबिलिटी टू स्टोर दोज नंबर ऑफ पैकेट्स इनसाइड इट फॉर लॉन्ग टाइम। ओके, क्या करना पड़ेगा, कब तक रोक के रखेगा उसको, तो रिलीज करना ही है, ठीक है। तो उतने इतने इतने सारों को, इतने सारा पैकेट को वो होल्ड नहीं कर सकता है, जितनी कैपेसिटी है उतना ही होल्ड कर सकता है। तो फिर क्या होगा आगे चल के, फिर जो पीछे से जो पैकेट आएंगे, फिर जो पीछे से आपके ये पैकेट आएंगे, ये कहाँ जाएंगे, ये सीधे ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे मतलब अल्लाह ताला के पास में जाएंगे, ये पैकेट सिंपली क्या हो जाएंगे, ड्रॉप हो जाएंगे, ठीक है। चलो अब देखते हैं ये आपको कॉन्सेप्ट मुझे बताना था, ये कॉन्सेप्ट अगर आप लोग समझे तो ये चीज भी आप लोग समझेंगे। योर मोबाइल टीसीपी, हाँ, द प्रॉक्सी हैज टू बफर मोर एंड मोर डेटा, योर प्रॉक्सी हैज टू बफर मोर एंड मोर डेटा, सो द लॉन्गर द पीरियड ऑफ डिस्कनेक्शन द मोर बफर इज नीडेड, जो कि आपको यहाँ पर रिक्वायर्ड है, यहाँ पर आपको मोर बफर रिक्वायर्ड है, जो कि आपके पास में है नहीं अभी, ठीक है। इफ द हैंड ओवर फॉलोज द डिस्कनेक्शन, अगर चलो हैंड ओवर भी होता है तो क्या करेगा, विच इज टिपिकल, इवन मोर स्टेट हैज टू बी ट्रांसफर टू द न्यू प्रॉक्सी इन केस ऑफ आईटीसीपी वी आर टॉकिंग अबाउट, ओके। तो ये ऐसे मतलब, एक तो देखो प्रॉब्लम किसका आया, फ्रिक्वेंट डिस्कनेक्शन का आया, ठीक है, एक तो प्रॉब्लम आया फ्रिक्वेंट डिसकनेक्शन का, दूसरा प्रॉब्लम किसका आया, हैंडओवर का। तो ये ऐसे जो प्रॉब्लम्स है फ्रिक्वेंट डिसकनेक्शन वाले, इसको सॉल्व करने के लिए वी हैव गॉट द न्यू अरेंजमेंट, एंड दैट न्यू अरेंजमेंट इज कॉल्ड द मोबाइल टीसीपी, दैट न्यू अरेंजमेंट इज कॉल्ड द मोबाइल टीसीपी, यू नो द मोबाइल टीसीपी एंड अप्रोच हैज द सेम गोल एज द आईटीसीपी एंड स्नोपिंग टीसीपी। अब इसमें क्या चेंजेस है वो देखते हैं, टू प्रिवेंट द सेंडर विंडो फ्रॉम श्रिंकिंग इफ बिट एरर और डिसकनेक्शन बट नॉट कंजेशन कॉज करंट प्रॉब्लम। तो कॉज, ये आपको ये स्टेटमेंट अभी समझ में नहीं आएगा, मैं बताता हूँ, बाद में बताता हूँ, ये स्टेटमेंट है सिंपल, ये जो हमारी अगली जो स्लाइड है ना, इसके थ्रू आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। सो पहले ये हम लोग देख लेते हैं क्या है, सेकेंड पॉइंट क्या है, एमटीसीपी वॉन्ट्स टू इम्प्रूव ओवरऑल थ्रूपुट, आपको थ्रूपुट पता है, आपका वायर है, ठीक है, वायर में से एक, आपके वायर में 1 सेकेंड में कितने बिट पास हो रहे हैं, दैट इज कॉल्ड द थ्रूपुट, ओके, तो जो हम लोगों ने कंप्यूटर नेटवर्क में पढ़ा था। सो इट विल इंप्रूव द ओवरऑल थ्रूपुट, नंबर टू लोअर द डिले, नंबर थ्री इट मेंटेन एंड टू एंड सिमेंटिक, ठीक है। आपका एमटीसीपी का नीड क्यों है, ये तीन चीज हम लोग को इंप्रूव करना है, ठीक है। तो एमटीसीपी आएगा तो इंप्रूव करेगा, क्या इंप्रूव करेगा, इट विल इंप्रूव ओवरऑल थ्रूपुट, नंबर टू इट विल लोअर द डीले, नंबर थ्री इट विल मेंटेन एंड टू एंड सिमेंटिक ऑफ द टीसीपी, एंड इट विल प्रोवाइड मोर एफिशिएंट हैंडओवर, चौथा भी है, मैंने इसको अंडरलाइन नहीं किया हूँ, इट विल प्रोवाइड मोर एफिशिएंट हैंडओवर, ओके। हैंडओवर जो जो भी फाइल हैंडओवर करना है, अगर कभी आपका मोबाइल लोड अगर मूव होता है, इन दैट केस द हैंडओवर विल बी मोर एफिशिएंट। Additionally, MTCP is specially adapted to the problems arising from lengthy or frequent disconnection. तो ये जो lengthy और frequent disconnection है, इसके लिए हम लोगों ने MTCP निकाला है, हमने नहीं निकाला है, उन लोगों ने MTCP इसके लिए, दैट इज मोबाइल TCP। अब आते हैं हमारी ये वाली स्लाइड पर, ठीक है, ये हमारी ओवरऑल स्लाइड है। सो
स्पेशल हैंडलिंग ऑफ लेंथी एंड फ्रिक्वेंट डिस्कनेक्शन, इसके लिए हम लोगों ने मोबाइल टीसीपी का यूज किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी एक्सप्लेन यू द कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस मोबाइल टीसीपी। एज यू कैन सी ऑन द लेफ्ट साइड वी हैव मोबाइल होस्ट, ऑन द राइट हैंड साइड वी आर हैविंग स्टैंडर्ड होस्ट और वी कैन से करस्पॉन्डेंट होस्ट, इन द मिडिल वी हैव फॉरेन एजेंट जिसको हम लोग बोलते हैं फॉरेन एजेंट। तो यहाँ पर हम लोग उसको अब इसका नाम चेंज कर देते हैं, ठीक है, बिकॉज यू नो बोलते हैं ना नाम में क्या रखा है, लेकिन नाम में बहुत कुछ रखा है, ठीक है। यहाँ पे नाम में इसके लिए रखा है बिकॉज वी हैव यूज फॉरेन एजेंट और एक्सेस पॉइंट, सो विच वर एक्टिंग डिफरेंटली इन दोस केसेस लाइक इन इनडायरेक्ट टीसीपी एंड स्नूपिंग टीसीपी, वहां पर इनका काम कुछ और था। यहाँ पर इसका हम लोग नाम जो है ना तो चेंज करते हैं बिकॉज यहाँ पर उसका काम उतना नहीं है, काम इसका है लेकिन थोड़ा सा हटके काम है, ठीक है। जब काम अलग है तो फिर नाम भी अलग होना चाहिए, ठीक है। सो वी हैव चेंज द नेम फ्रॉम दैट पर्टिकुलर एक्सेस पॉइंट और फॉरेन एजेंट टू द सुपरवाइजरी होस्ट, ओके एसएच। तो एसएच नाम रखा है हम लोगों ने इसका, सुपरवाइजर होस्ट और सुपरवाइजरी होस्ट। सुपरवाइजर कैसे होता है आपका, क्या करता है, सुपरवाइज करता है कंपनी में, मिल्स में क्या होते हैं सुपरवाइजर्स होते हैं, कंस्ट्रक्शन चलता रहता है, ब्रिज बन रहा है, रोड बन रहा है, तो सुपरवाइजर होता है। सो सुपरवाइजर इज गोइंग टू मेंटेन एंड यू नो ऑपरेशन एवरीथिंग व्हाट एवर दे आर रिक्वायर्ड, ओके। सो सुपरवाइजर सुपरवाइज करेगा, आगे हायर अथॉरिटी को इन्फॉर्म करेगा, उनकी उनकी बात यहाँ तक पहुंचाएगा, इनकी बात ऊपर पहुंचाएगा। सो सुपरवाइजर इज गोइंग टू सुपरवाइज द थिंग। सो वी हैव मेंटेन वन डिवाइस और वी हैव वन नोड हु इज एक्टिंग एज अ सुपरवाइजरी नोड बिटवीन द मोबाइल होस्ट एंड द करस्पॉन्डेंट होस्ट, ओके। एंड यू कैन ऑल्सो सी वी हैव डिवाइडेड दिस थिंग इन टू टू सेक्शन। अगेन वी हैव डिवाइडेड लाइक इन द आई टी सी पी, दैट इज इन द इनडायरेक्ट टीसीपी, वी हैव डिवाइडेड इन टू टू सेक्शन। वन इज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड यू कैन सी दिस इज द ऑप्टिमाइज्ड टीसीपी, आपके मोबाइल होस्ट और आपके सुपरवाइजरी होस्ट इन दोनों के बीच का जो कनेक्शन है दैट कनेक्शन इज कॉल्ड एज द ऑप्टिमाइज्ड टीसीपी, और आपके सुपरवाइजरी होस्ट और आपके करस्पॉन्डेंट नोड करस्पॉन्डेंट होस्ट इनका जो कनेक्शन है दैट इज द अनमॉडिफाइड टीसीपी, अनमॉडिफाइड टीसीपी। बस नाम दिया है, हर जगह पे आप देख लो नाम आपको सेम मिलेगा, ठीक है। तो नाम यहाँ पर नाम में कुछ नहीं है, बस इनका नाम एक बार देख लो। तो स्टार्टिंग विद द मोबाइल टीसीपी, सबसे पहले तो इट इज यूज्ड टू यूज फॉर द हैंडलिंग ऑफ लेंथी एंड फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन। यहाँ पर हो गया डिस्कनेक्शन फॉर एग्जाम्पल, चलो मैं यहाँ पर करके, यहाँ पर अगर डिस्कनेक्शन हो गया, यहाँ पर डिस्कनेक्शन हो गया, तो इससे कैसे निपटा जाए, इससे कैसे निपटा जाए, इसके लिए हम लोगों ने मोबाइल टीसीपी निकाले। कैसे करेंगे देखते हैं। योर मोबाइल टीसीपी स्प्लिट्स एज आई टी सी पी डज। आई टी सी पी ने जैसा स्प्लिट किया था वैसे इसने भी स्प्लिट किया है, दैट इज अनमॉडिफाइड टी सी पी योर अ फिक्स नेटवर्क टू द सुपरवाइजरी होस्ट। तो योर फिक्स नोड टू द सुपरवाइजरी नोड, ओके, दोनों के बीच में हम लोगों ने उसको बोलेंगे अनमॉडिफाइड टीसीपी। ये सेम चीज यहाँ पे लिखी है, इसको मैं और एक्सप्लेन कर रहा हूँ खाली। और दूसरे हम लोग का दूसरा है ऑप्टिमाइज टीसीपी, द सेकेंड वन इज ऑप्टिमाइज टीसीपी। वी हैव अ कनेक्शन फ्रॉम सुपरवाइजरी होस्ट, वी हैव अ कनेक्शन फ्रॉम सुपरवाइजरी होस्ट टू द मोबाइल होस्ट, दोनों के बीच का कनेक्शन को हम लोग ऑप्टिमाइज टीसीपी बोलते हैं, ओके। आगे बढ़ते हैं, आपका जो सुपरवाइजरी नोड क्या करेगा, यू नो इन द केस ऑफ इनडायरेक्ट टीसीपी, इन द केस ऑफ यू नो स्नोपिंग टीसीपी, व्हाट आर फॉरेन एजेंट वर डूइंग। हमारा फॉरेन एजेंट क्या कर रहा था, हमारा फॉरेन एजेंट ये कर रहा था कि यहाँ की बात वहां पे, वहां की बात यहाँ पे कर रहा था, ठीक है। उसके अलावा कैशिंग भी कर रहा था, यानी कि बफरिंग भी कर रहा था। क्या कर रहा था, बफर व्हाट एवर पैकेट विच आर कमिंग फ्रॉम द लेफ्ट हैंड साइड, इट जस्ट बफर एट इट्स ओन प्लेस एंड देन सेंड इट टू द नेक्स्ट प्लेस, ठीक है। आफ्टर गेटिंग एन एक्नोलेजमेंट फ्रॉम दैट पर्टिकुलर नोड, इट विल सेंड द एक्नोलेजमेंट, ठीक है, इट विल रिसीव इट, ओके। तो ये कुछ हो रहा था आपका, फॉरेन एजेंट कर रहा था। अब जब हम उसका नाम चेंज किए हैं तो उसका नाम हो गया है सुपरवाइजरी नोड और सुपरवाइजरी होस्ट। अब क्या काम करता है ये, नो कैशिंग मतलब नो बफरिंग, कि भाई बफर करने का काम मेरा नहीं, ठीक है, पहली बात। नो रिट्रांसमिशन इन द केस ऑफ स्नूपिंग टीसीपी, क्या हो रहा था स्नूपिंग टीसी में, भाई चलो उतना दूर क्यों जा रहा है, यहीं से लोकल रिट्रांसमिशन कर लो आप, तो बोला ठीक है भाई अच्छी बात है। तो जो लोकल रिट्रांसमिशन था वो भी आपका फॉरेन एजेंट कर रहा था, वो भी यहाँ पर नहीं होने वाला है, ठीक है। क्या क्या नहीं करने वाला आपका सुपरवाइजरी नोड, कैशिंग नहीं करने वाला, यानी कि आपके डेटा आपके पैकेट यहाँ पर बफर नहीं होंगे, पहली
चीज। सेकंड, नो रिट्रांसमिशन, रिट्रांसमिशन भी नहीं होने वाला है। दो चीज याद रखो सुपरवाइजरी होस्ट के बारे में। इट मॉनिटर्स ऑल पैकेट, इट मॉनिटर्स ऑल पैकेट इफ डिस्कनेक्शन डिटेक्टेड। तो बेसिकली आपके जो भी पैकेट्स है, यहाँ पर मैं थोड़ा इसको रिमूव कर लेता हूँ। ओके, सो इन केस वन, वॉट एवर योर मोबाइल होस्ट, अब जो मैं आपको बोल रहा हूँ ध्यान से सुनो, दिस इज द वर्किंग ऑफ मोबाइल टीसीपी। बहुत सिंपल है, 5 मिनट के अंदर इसको हम लोग वाइंड अप कर देंगे। ठीक है, कितना टाइम, 51 हो गया ना, बस मुझे और 2 मिनट, दो ज्यादा टाइम हो गया। सो व्हेन मोबाइल होस्ट विल सेंड द डेटा टू द स्टैंडर्ड होस्ट, योर सुपरवाइजरी होस्ट विल ओनली मॉनिटर द थिंग्स। ओके, इट इज नॉट गोइंग टू स्टोर द थिंग्स, बिकॉज इसका काम स्टोरिंग करना नहीं है, सुपरवाइजरी होस्ट का काम स्टोर करना नहीं है। सो ये इसको भेजेगा, ये सिंपली यहाँ से जाएगा आपका, ठीक है, आपके स्टैंडर्ड होस्ट पे जाएगा। ओके, और अगर स्टैंडर्ड होस्ट अगर भेजेगा तो वो यहाँ से यहाँ जाएगा। तो वी हैव गॉट एंड टू एंड सिमेंटिक, ये भी हमारा एंड टू एंड कनेक्टिविटी भी मेंटेन हो रहा है। ठीक है, मॉनिटर्स का ये क्या करेगा, सिर्फ सुपरवाइज करेगा, मॉनिटर करेगा, ऑब्जर्व करेगा, ठीक है, हाथ हाथ नहीं लगाएगा। सेट सेंडर, अच्छा अगर कहीं पे डिस्कनेक्शन होता है, अगर कहीं पे डिस्कनेक्शन होता है तो क्या होगा। ठीक है, इफ अगर कहीं पर डिस्कनेक्शन होता है, देन सुपरवाइजरी होस्ट विल मेक विंडो साइज ऑफ करस्पॉन्डेंट। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ, इससे आप लोगों को नहीं समझेगा, ये एकदम ध्यान से समझ के लो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और मेन क्रक्स यहीं पर है। ठीक है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल, आपका जो स्टैंडर्ड होस्ट है, आपका जो करस्पॉन्डेंट होस्ट है, ये डेटा इसको सेंड कर रहे हैं। ठीक है, जब डेटा इसको सेंड कर रहा है तो डेटा यहाँ से सेंड हुआ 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 गया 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 गया, यहाँ पर उसने मॉनिटर किया, चलो भाई डेटा अच्छा है, बहुत अच्छा है, अच्छा दिख रहा है, खूबसूरत दिख रहा है, एंड डेटा यूर रीचेज एट दिस पॉइंट। ओके, योर डेटा रीचेज एट दिस पॉइंट, और यहाँ पर क्या हो गया, जाने से पहले ही डिस्कनेक्शन हो गया ये। चलो चलो हम लोग एक केस पकड़ते हैं, आपका डेटा पहुंच गया मोबाइल होस्ट के पास। ठीक है, अब मोबाइल होस्ट का काम क्या है, एक्नॉलेजमेंट करना करना है, नहीं एक्नॉलेजमेंट इसको, योर मोबाइल होस्ट विल एक्नॉलेज फॉर द पैकेट विच हैज बीन सेंड बाय द करस्पॉन्डेंट होस्ट। ठीक है, तो अब आपका यहाँ से एक्नॉलेजमेंट निकला, अब एक्नॉलेजमेंट निकला यहाँ से, रास्ते में क्या हो गया, डिस्कनेक्शन हो गया। बोलते हैं ना हम लोग, फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन के लिए रीजन है, फ्रीक्वेंट डिस्कनेक्शन के प्रॉब्लम को रिजोल्व करना है हम लोग को। अब यहाँ पर क्या हुआ, एक्नॉलेजमेंट आ रहा था रास्ते में, डाकू ने पकड़ लिए और उड़ा दिए। ठीक है, अब जब ये हो गया तो अब क्या करेंगे, अब आपका सुपरवाइजरी होस्ट क्या करेगा, ध्यान से सुनना, वापस बोल रहा हूँ मैं, ध्यान से सुनो इसको, योर सुपरवाइजरी होस्ट विल चेक करेगा, भाई यहाँ से गया तो है, जाने के लिए 5 मिनट लगेंगे, आने के लिए 5 मिनट लगेंगे, 5 5 मिनट, 10 मिनट हो गया है, 15 मिनट भी हो गया है, अभी तक एक्नॉलेजमेंट नहीं आया है मोबाइल होस्ट की तरफ से, अभी तक ये आपका जो सुपरवाइजरी होस्ट है वो बेचारा अभी तक सोच रहा है। ठीक है, ये सोच रहा है आया नहीं, आया नहीं अभी तक, तो जब आया नहीं तो फिर क्या करेगा ये फिर एक काम करेगा, इसके पास में कोई आपने कैशिंग करके तो रखे नहीं है, कैशिंग पहले आपने मतलब अलाउ नहीं करे हैं। ठीक है, तो कैशिंग जब अलाउ नहीं यहाँ पर, तो आपका सुपरवाइजरी होस्ट क्या करेगा, सुपरवाइजरी होस्ट सिंपली सेंडर को, यानी कि आपके जो आपका जो करस्पॉन्डेंट होस्ट है ये वाला, ठीक है, देखो मैं क्या करने वाला हूँ ध्यान से सुनना, आपका सुपरवाइजर होस्ट विल मेक द विंडो साइज ऑफ दिस करस्पॉन्डेंट नोड, विंडो साइज को क्या कर देगा, जीरो कर देगा। मैं आपको बताता हूँ रीजन भी और एग्जाम्पल भी देता हूँ, विंडो साइज को कर देगा जीरो, जिसको हम लोग बोलते हैं स्लो स्टार्ट। होता है ना, कहीं पे कंजेशन हो गया, कहीं पे कंजेशन हो गया तो क्या होता है, स्लो स्टार्ट करते हैं। स्लो स्टार्ट में क्या होता है, जो आपका सेंडर है, जो आपका सेंडर है, सेंडर का जो विंडो साइज क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, मतलब कि अभी फिलहाल आराम करो, उसके बाद में फिर एक करेंगे, उसको हम लोग क्या करते हैं, एक्सपोनेंशियली ग्रो करते हैं। ठीक है, तो पहले 1 रहेगा, फिर 2 हो जाएगा, फिर 4 हो जाएगा, फिर 8 हो जाएगा, एंड सो ऑन चलता रहेगा। ठीक है, तो उसको हम लोग क्या करेंगे, विंडो साइज को क्या करेंगे, करस्पॉन्डेंट होस्ट की विंडो साइज को करेंगे जीरो, क्योंकि भाई हम लोग को दिखी है गड़बड़, आपके सुपरवाइजरी होस्ट को क्या दिखी है, आपके सुपरवाइजरी होस्ट को दिखी है गड़बड़, क्योंकि जो डेटा, जो पैकेट गया था मोबाइल नोड के पास में, मोबाइल होस्ट के पास में, योर सुपरवाइजरी होस्ट हैज नॉट रिसीव्ड एन एक्नॉलेजमेंट फॉर दैट पैकेट। ओके, इफ इट हैज नॉट रिसीव्ड एन एक्नॉलेजमेंट फॉर दैट पैकेट, देन इट विल आस्क द करस्पॉन्डेंट होस्ट टू मेक द विंडो साइज एज जीरो। ओके,
जब विंडो साइज अगर जीरो, फॉर एग्जांपल अभी जो करंट विंडो साइज चल रही थी वो चल रही थी चार, फॉर एग्जांपल एक साथ में चार पैकेट जा रहे थे, ठीक है, चार पैकेट जाए, चार पैकेट गए, चार पैकेट गए, ऐसे जा रहे थे। हम लोग ने कर दी विंडो साइज जीरो, जब जीरो मतलब कोई पैकेट नहीं जाएगा, मतलब हम लोग ने क्या कर दिया, थोड़ा कंट्रोल कर दिया। और क्या करेगा, आपके करस्पॉन्डेंट नोड को किसमें डालेगा, परसिस्टेंट मोड में डालेगा, ठीक है, परसिस्टेंट मोड में डालेगा। और परसिस्टेंट मोड में डालने के बाद में, परसिस्टेंट मोड मतलब क्या होता है ये भी बात समझो, परसिस्टेंट मोड उस मोड को बोलते हैं, यहाँ पर हमारे इसके अंदर परसिस्टेंट मोड में जाने का मतलब ये होगा कि आपका जो करस्पॉन्डेंट होस्ट है, राइट हैंड साइड में जो आपको दिख रहा है, तो आपका जो करस्पॉन्डेंट नोड है वो जो स्टेट, फॉर एग्जाम्पल उसको सेंड करना था एक डेटा, मतलब उसको फॉर एग्जाम्पल 25 पैकेट सेंड करना था, ठीक है, 25 पैकेट में से चार पैकेट अभी गए हैं, ठीक है, तो आपका करस्पॉन्डेंट नोड को का परसिस्टेंट मोड में जाने का मतलब ये है कि योर करस्पॉन्डेंट नोड विल स्टोर द स्टेट ऑफ 4 पैकेट, के भाई मैं देखो याद रखना मैं 4 पैकेट सेंड कर चुका हूँ, अब बचे 21 पैकेट्स, आई नीड टू सेंड रिमेनिंग 21 पैकेट्स ओनली। वरना आप बोलोगे विंडो साइज जीरो किए, अब जब वापस से जब मैं स्टार्ट करूंगा, अब जब हो जाएंगी विंडो साइज वन, तो आप बोलोगे कि नहीं, अब वापस से जो 4 पैकेट आपने सेंड किए तो वापस से सेंड करो, भाई ये चीज नहीं चलेगी, ठीक है, आपने स्टेट को सेव किया है, परसिस्टेंट मोड में गए हैं, स्टेट सेव किया है, मतलब 4 पैकेट जो हम लोग ने सेंड किए थे, आफ्टर दोज 4 पैकेट्स नाउ आई विल स्टार्ट सेंडिंग, जब रिज्यूम करेंगे तो आफ्टर दैट आई विल स्टार्ट विद द 5th पैकेट, दैट इज द परसिस्टेंट मोड। समझ में आ रहा है आप लोग को, कहीं पर भी अगर डिस्कनेक्शन हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हुआ डिस्कनेक्शन, ठीक है, यहाँ पर जो डिस्कनेक्शन हुआ, तो इस डिस्कनेक्शन होने की वजह से आपका सुपरवाइजरी होस्ट विल फर्स्ट थिंग कि आया नहीं आया नहीं आया नहीं, ओके, इट विल वेट फॉर सम टाइम, ओके, बट आफ्टर सम अमाउंट ऑफ टाइम इट विल इन्फॉर्म द करस्पॉन्डेंट नोड दैट के भैया आपका विंडो साइज कर लो जीरो, आपके एक आदमी को बीच में किसने मार दिया है, तो आप अभी क्या करो, अभी थोड़ा सा ठंड ले लो, अभी थोड़ा सा रुक जाओ, ठीक है, और उसका विंडो साइज कर देगा जीरो और उसको परसिस्टेंट मोड पे डाल देगा, तो स्टेट भी सेव हो गया और विंडो साइज भी जीरो हो गई, फिर आगे आहिस्ता आहिस्ता उसको हम लोग बढ़ाएंगे। तो ये है मेन क्रक्स, मेन आपका मोबाइल टीसीपी का जो वर्किंग है वो ये है। और अच्छा, उसके बाद में फिर जैसे ही हालात सब हो जाएंगे तो फिर विंडो साइज को फिर बढ़ाएंगे और उसके बाद में आपका डेटा वापस से सेंड होना शुरू होगा, ठीक है। एडवांटेजेस चलो यहाँ देख लेते हैं हम लोग, एडवांटेजेस है कुछ, इट मेंटेन द टीसीपी एंड टू एंड सिमेंटिक, एज वी नो दैट कि यहाँ पर भी हमारा एंड टू एंड टीसीपी सिमेंटिक मेंटेन हो रहा है। योर सुपरवाइजरी होस्ट डज नॉट सेंड एनी एक्नोलेजमेंट इटसेल्फ बट फॉरवर्ड द एक्नोलेजमेंट फ्रॉम द मोबाइल होस्ट, तो यहाँ पर आपका जो करस्पॉन्डेंट नोड है, आपका जो करस्पॉन्डेंट नोड है इसको जो सारे एक्नोलेजमेंट मिल रहे हैं कहाँ से मिल रहे हैं, डायरेक्टली, तो फॉर एग्जाम्पल आपका जो स्टैंडर्ड नोड है ये डेटा सेंड कर रहा है डायरेक्टली आपके मोबाइल नोड को, और मोबाइल नोड जो एक्नोलेजमेंट सेंड कर रहा है वो डायरेक्टली सेंड कर रहा है आपके करस्पॉन्डेंट नोड को, वाया वाया वाला मामला नहीं है, ठीक है, तो रिमेम्बर दिस थिंग, द मोबाइल होस्ट इज योर मोबाइल होस्ट इज इफ द मोबाइल होस्ट इज डिसकनेक्टेड इट अवॉइड यूजलेस रिट्रांसमिशन, बिकॉज रिट्रांसमिशन करके कोई फायदा नहीं है, तो क्या है रीजन पकड़ो क्या है, इट अवॉइड यूजलेस रिट्रांसमिशन, इट परफॉर्म स्लो स्टार्ट और ब्रेकिंग कनेक्शन बाय सिंपली श्रिंकिंग द सेंडर्स विंडो साइज टू जीरो दैट आई टोल्ड यू राइट नाउ, सिंस इट डज नॉट बफर डेटा इनटू द सुपरवाइजरी होस्ट, जैसे आपको बोला हूं मैंने सुपरवाइजरी होस्ट डेटा बफर नहीं करेगा, सुपरवाइजरी होस्ट डेटा बफर नहीं करेगा, क्या करेगा, मॉनिटर करेगा, सिंपली ऑब्जर्व करेगा, ओके, इट इज नॉट नेसेसरी टू फॉरवर्ड बफर्स टू द न्यू सुपरवाइजरी होस्ट, ओके, सो जो भी लॉस पैकेट होंगे ना, जो हैंडओवर केस के अंदर आपको आपको मतलब जब सेव ही नहीं है तो फिर कहाँ से देंगे आप, आपके पास में है नहीं, तो वापस से रिट्रांसमिशन कहाँ से करना पड़ेगा, रिट्रांसमिशन आपको सेंटर से ही करवाना पड़ेगा। आपके डिसएडवांटेजेस में क्या क्या देख लेते हैं, सुपरवाइजरी होस्ट डज नॉट एक्ट एज अ प्रॉक्सी एज इन द आईटीसीपी वी हैव सीन, द पैकेट लॉस ऑन द वायरलेस लिंक ड्यू टू द बिट्स एरर इज प्रोपेगेटेड इनटू द सेंटर आल्सो, आपका जो यहाँ पर जो सुपरवाइजरी होस्ट है ये क्या क्या करता है, मॉनिटर करता है, ठीक है, तो जो एरर्स है ना वो एरर्स आपके प्रोपेगेट हो सकते हैं,
वरना क्या हो रहा था, फॉरेन एजेंट के पास आने के बाद में, फॉरेन एजेंट के पास आने के बाद में वापस से चेकिंग हो रही थी, चेकिंग हो रही, इसमें तो एरर है, आगे फॉरवर्ड करने से पहले एरर चेक कर लेते थे, लेकिन यहाँ पर अब चेकिंग ही नहीं हो रही है, यहाँ तो खाली मॉनिटरिंग हो रही है, और ये कोई छेड़छाड़ नहीं कर रहा है। जब छेड़छाड़ नहीं हो रही है तो जो एरर वहां से आया है सेंटर से, वही एरर आपका आगे प्रोपगेट होगा, सो दैट्स वन डिसएडवांटेज। MTCP assumes low bit error rates, which is not always a valid assumption. Modified TCP on the wireless link not only required modification to the MH protocol software. चलो ये छोड़ दो उसको, पर दो तीन चीजें हम लोग ने जो उसकी देखे हैं, दैट इज इम्पोर्टेंट। मोबाइल टीसीपी एंड स्नूपिंग टीसीपी, हैव डन दिस टू टॉपिक, सॉरी फॉर द डिले, 1 बज गया आप लोग को, काफी टाइम हो गया, बट दीज आर द टू टॉपिक विच आर इम्पोर्टेंट एज फार एज एग्जाम इज कंसर्न। ITCP, STCP एंड MTCP एग्जाम में क्वेश्चन आता है। इन द नेक्स्ट लेक्चर मुझे अगर पेपर मिलते हैं तो मैं शो यू। ओके, थैंक यू फॉर योर पेशेंस। लेट मी शेड द अटेंडेंस। हाँ हाँ लिंक से लिंक भेजा, मैंने लिंक ओपन कर दिया हूँ, कैन स्टार्ट मार्किंग द अटेंडेंस। सर